फ्रेंड्स, अभी बरसात का मौसम चल रहा है और ऐसे में बच्चों को सर्दी खांसी बुखार होना आम बात है। तो आज हम घर के 5 सामान से एक ऐसा काढ़ा बनाएंगे जो बच्चों की सर्दी खांसी को चुटकियों में ठीक कर देता है। फ्रेंड्स, काढ़ा बनाने के लिए हमें जो सामग्री चाहिए उसमें अजवाइन 1 चम्मच काली मिर्च, थोड़ा सा गुड़, तुलसी पत्ता और घी। फ्रेंड्स, काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले भगोने में 2 कप पानी लेंगे और उसमें अजवाइन, तुलसी पत्ता, काली मिर्च को कूटकर डाल देंगे। फ्रेंड्स, इसके बाद इसमें हम गुड़ डाल देंगे। फिर काढ़ा को हम ढककर 5 से 7 मिनट तक पकाएंगे। फ्रेंड्स, बीच बीच में इसे हम देखते रहेंगे कि ये कितना पानी रह गया है इसमें, और चलाते भी रहेंगे। फ्रेंड्स, 1 कप पानी रह जाने तक इसे हम पकाएंगे और जब ये 1 कप पानी रह जाएगा तो समझेंगे हमारा काढ़ा बनकर तैयार हो गया है और इसे हम 1 कप में छान लेंगे। कप में छानने के बाद फ्रेंड्स, इसमें सबसे अंत में हम 1 चम्मच घी मिला देंगे और इस तरह से हमारा काढ़ा बनकर तैयार हो जाता है। इस काढ़े को फ्रेंड्स हमें बच्चों को गुनगुना ही सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम देना चाहिए। इससे खांसी जड़ से ख़त्म हो जाती है।